नहीं। हेलो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप लोग, ये टायर ब्लास्ट हो चुका है। यहाँ से स्कॉर्पियो का टायर है। इसमें अब जो है जेके कंपनी का नया टायर डालेंगे। तो इसको यहाँ देख सकते हैं, चक्का खोल लिए हम लोग जैक लगा करके। और अब इसको दबाना है। तो जिस तरह से दबाना है टायर को, देखिए ये लड़का दबाएगा लेकिन इससे दबा नहीं जाएगा, तो उठा के फेंक देता है। देखिए देखिए, ऐट ऐट नहीं हो रहा इससे। ये का है यार। अब इससे नहीं हो पा रहा है, लगता है हमको ही दबाना पड़ेगा। देखिए अब अपने से हम दबा रहे हैं। जा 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 नहीं जान जा। दबा दिए टायर को। अब थोड़ा सा घुमा करके फिर दबाना है इसको। इस बार छूट जाएगा दबाने से। हाँ, बीट से टायर अलग हो गया। और इसको दूसरा तरफ से जब दबाते हैं, एक बार में दबाने से छूट जाएगा। देखिए छूट गया। अब इसको लीवर लीवर का मदद से अब टायर को बाहर निकालेंगे रिम से। आके हो गया ये। खाने खाने क्या होगा। हंसो कम, खोलो टायर को, खाली दांत दिखाता है। कुछ इस तरह से टायर खोल रहा है लीवर की मदद से। अरे ये नोच रहा है रे। गाड़ी वाले को खुजली हो गया था, इसलिए नोच रहा था। अब उतर चुका है रिम से टायर। अब इसमें नल की लगा लगा दिए हैं, वाल बड़ी नया लगा है इसमें। अब जो है थोड़ा नया टायर फिटिंग करेंगे, तो नया टायर को थोड़ा साफ कर लेते हैं कपड़ा से। अब इसमें शैम्पू पानी का इस्तेमाल करेंगे। कुछ इस तरह से शैम्पू पानी लगाना है बीट में। जेके कंपनी का ये टायर है जिसका नाम है रेंजर HT। ये टायर आपको मार्केट में 7,000 से लेकर 7,500 के बीच में मार्केट में मिल जाएगा। टायर रिम के अंदर जा चुका है। अब इसको लीवर की मदद से चलाएंगे।
अब शैम्पू पानी का इस्तेमाल करेंगे। कुछ इस तरह से लगा देना है बीट में, जिससे कि बीट जो है जल्दी बैठ जाए। हवा डालने के बाद जल्दी बीट बैठ जाता है शैम्पू पानी लगाने से। अब इसमें हवा डालना है। मोटर स्टार्ट कर देते हैं, हवा बनेगा। हाँ अब इसमें हवा डाल रहे हैं। इसमें 35 से 40 पॉइंट हवा रखना है टायर में। अभी हम इसमें 40 पॉइंट हवा डालेंगे। अभी थोड़ा सा और कम है, हवा डाल देते हैं। थोड़ा टंकी में हवा कम है, इसलिए करके लेट से हो पा रहा। अब 40 पॉइंट हवा हो चुका है। अब इसमें कैप लगा देते हैं, वाल बॉडी का कैप। अब इसको चलते हैं, टायर फिट करते हैं स्कॉर्पियो में।